तो गाइस इस वीडियो में हम लेकर आ चुके हैं बीट एक्सपी की तरफ से आने वाली स्मार्ट वॉच बीट एक्सपी इवोक न्यू, जो आपको 1600 से 1700 के अंदर देखने को मिल जाती है। ये मैंने ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करी है। तो ये हमें ऊपर की पैकेजिंग को इस तरह से देखने को मिल जाती है। यहाँ पर बीट एक्सपी की ब्रांडिंग दी गई है और इसके अंदर वॉच रखी है हमारी बॉक्स के अंदर। तो इसे हटाते हैं और हमारी वॉच हमको देखने को मिल जाती है। काफ़ी अच्छी फिनिशिंग इसकी दे रखी है। यहाँ बॉक्स ओपन करते हैं तो बॉक्स के अंदर हमें वॉच इस तरह से रखी हुई मिल जाती है। ये एमोलेड डिस्प्ले के साथ आती है और इसके स्ट्रैप काफ़ी स्मूथ है। इसे ऑन करने के लिए पावर बटन दबा कर रखना होगा 3 सेकंड के लिए। और आप इसकी डिस्प्ले देख सकते हैं। ये बेजल्स काफ़ी मोटे और पतले नहीं कह सकते, काफ़ी एवरेज ही दिए हुए हैं और इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत बढ़िया है। एमोलेड डिस्प्ले के साथ आती है तो इसमें आपको कलर क्रिस्टल्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। और इसका ये वर्किंग है क्राउन बटन, नीचे आपको स्पोर्ट्स बटन देखने को मिल जाता है। और आप इसका ओवरऑल लुक देख सकते हैं। नीचे इसके सेंसर्स दिए हुए हैं जो आपका ब्लड रेट, SpO2 मॉनिटर करते रहते हैं। ये इसका 4 पिन वाला चार्जर है जिससे चार्ज हो सकती है ये लगभग 2 घंटे में। और ये इसके हमें कुछ डॉक्यूमेंट्स रखे हुए मिल जाते हैं, वारंटी कार्ड वगैरह। इनको हम वापस ऐसे ही रख देते हैं। वापस आते हैं अपने वॉच पे तो पीछे से आप देख सकते हैं इस पर मैट फिनिश दी हुई है, ग्लॉसी फिनिश में ये नहीं आती है। तो इस पर स्क्रैच भी आपको कम ही देखने को मिलेंगी। इसमें आप 6 तरह के वॉलपेपर्स एक बार में लगा सकते हैं। इसका कस्टमाइज आप कर सकते हैं फ़ोन से कनेक्ट करके। और इसमें आपको काफ़ी सारे ऐप देखने को मिल जाते हैं और इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी है दिखने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। डिटेल वीडियो इसकी बाद में आएगी। सो अभी हमने बस इसकी एक अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाई है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर